एक ऐसा समुद्र जो अब तक हजारों जहाजों को निगल चुका है। मैं बात कर रहा हूँ नॉर्थ सी की, जो दुनिया का सबसे खतरनाक सागर है। एक एस्टीमेट के मुताबिक यहाँ पर पिछले 200 सालों में 1000 से भी ज्यादा शिप डूब चुके हैं, जिसमें करीबन 50,000 लोगों ने अपनी जानें गंवाई है। इस समुद्र में लहरें इतनी ऊंची होती है कि एक भी जहाज सीधा नहीं चल पाता, जिसकी वजह से 25,000 से भी ज्यादा कंटेनर यहाँ पर डूब जाते हैं। और यहाँ पर समुद्री दानव होने का दावा किया जाता है, जो आपको एक पल भर में निगल सकता है। और यहाँ पर काम करने वाले वर्कर्स को तो 10 लाख पर मंथ सैलरी दी जाती है। लेकिन यहाँ पर काम करना कोई आसान बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सभी वर्कर्स अपनी जान खतरे में डालकर काम करते हैं। क्या आप यहाँ पर काम करना पसंद करोगे? हमें कमेंट में जरूर से बताना।